क्या तुमने कभी सोचा है जब उंगली खींचते हो तो अंदर से पट पट की आवाज क्यों आती है, जैसे कोई छोटे छोटे पटाखे फूट रहे हो। दरअसल हमारे जोड़ों में एक खासा गड्ढा तरल होता है। साइनोवियल फ्लूइड ये तरल हड्डियों को आराम से मूव कराता है और आपस में टकराने से बचाता है। जैसे ही तुम जोड़ खींचते हो या हिलाते हो उस तरल में हवा के छोटे बुलबुले बन जाते हैं और जब ये बुलबुले फटते हैं तभी आती है वो तेज चटक आवाज। बहुत लोग डरते हैं कि इससे हड्डियां कमजोर होगी या आर्थराइटिस हो जाएगा, और असलियत यह है कि सिर्फ आवाज से कोई हड्डी खराब नहीं होती। बस गर्दन या पीठ को जोर से मत मोड़ना वरना थोड़ी बहुत दिक्कत हो सकती है।